बिजनौर बेमौसम बारिश से लोगों का जीना हुआ मुहाल। तेज बारिश की वजह से किसानों की फसलें हुई चौपट। गेहूं व सरसों की फसल को हुआ भारी नुकसान। जिला कृषि अधिकारी के मुताबिक 20 से 30% फसलों को है नुकसान। बिजनौर जिले के दर्जन भर गांव में फसलों को ज्यादा नुकसान हुआ है। हम आपको बताते चलें कि जनपद बिजनौर के जिला कृषि अधिकारी ने बताया कि जनपद के कुछ क्षेत्रों में 20 से 30% फसलों को नुकसान हुआ है। बिजनौर में बेमौसम बारिश से लोगों का जीना मुहाल हो गया है। तेज बारिश की वजह से जनपद के अनेक क्षेत्रों में फसलें चौपट हो गई हैं। गेहूं व सरसों की फसल को भारी नुकसान हुआ है। बिजनौर जिले के दर्जन भर गांव में फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। जिला कृषि अधिकारी ने बताया कि फसलों के हुए नुकसान की जानकारी बीमा कंपनियों को दे दी गई है, जिन्हें त्वरित कार्यवाही कर किसानों को मुआवजा देने के निर्देश दिए गए हैं। आज न्यूज चैनल के लिए बिजनौर से रिपोर्टर मोहम्मद शावेज की रिपोर्ट। बारिश और ओलावृष्टि से हमारे जनपद में फसलों को कितना नुकसान है? बारिश और ओलावृष्टि जो कि 25/2/2020 को हुई थी, उससे लगभग 20 से 30% नुकसान है फसलों को, जिसमें विकासखंड नजीबाबाद के ग्राम राजपुर नवादा, पुंडरी खुर्द, गाजीपुर आसिफ, तिसोत्रा और कीरतपुर विकासखंड के ग्राम छितावर, भोजपुर, पाडला, सिकरी, बेगमपुर सादी, शाहपुर सुक्खा, गुनियापुर और कुम्हेड़ा में जो है फसलों के नुकसान की सूचना कुछ प्राप्त हुई है, जिसमें तिलहनी फसलें विशेषकर सरसों ज़्यादा प्रभावित होने की सूचना दी गई है। साथ ही साथ कुछ गांवों में जो अगेती गेहूं की फसल थी वो तेज हवा के कारण गिर गई है, तो उसका जो है आकलन हेतु बीमा कंपनी को लिखा जा चुका है, और जो भी क्षति होगी उससे अगर बीमित किसान होंगे और फसलें बीमित होगी तो उससे जो है किसानों को क्षतिपूर्ति का भुगतान